बहुत सैद्धांतिक है। नाक को व्यथा हो। सबसे पहले चेक करना है, ये दो नाड़ी होती है ध्यान की, सूर्य केंद्र और चंद्र नाड़ी दोनों होती है। यानी हमारी राइट वाली क्या होती है, हीट होती है, सूर्य होती है, ये सूर्य होती है, और लेफ्ट हमारी चंद्र होती है। देखना है पेशेंट को बंद क्या है, ये बंद है लेफ्ट वाली, तो हीट एक्सेस है। कभी कभी ये भी बंद होता है, कभी कभी ये ऐसे कर ट्रीटमेंट करने का पहला शुरुआत कहाँ से करनी है, शुरुआत यहाँ से करनी है। पहले एक्टिव करना है साइनस को। आपको पता है ना साइनस यहाँ होता है, ये साइनस यहाँ को सभी लोग ध्यान रखिएगा, और ट्रीटमेंट यहाँ से होगा। ये ऐसे पहला सिस्टम यहाँ से होगा, अंदर आपने किया, और ये प्रेशर, ये 2 3 4, ये प्रेशर हो गया साइनस का। कितना टाइम तक चलेगा? बस थोड़ा सा, तभी खुद को भी 30 सेकंड। हाँ 30 सेकंड बस। फिर क्या करना है, 1 2 3 और 4, ये 1 2 3 4, ये ठीक है। दोबारा क्या करना है, लास्ट में फिर से यहाँ पर प्रेशर देना है। ध्यान रखिए आंखों को बचाकर कभी भी आंख के आसपास चोट न लगने पाए, ये ठीक है। फिर यहाँ पर हाथ लगाने हैं, और ये रहेगा, ये देखिए, ये लूज करिए। अब आप कुछ होगा नहीं, आप चिंता मत करिए। ये आपने हाथ ये लगाया, और फिर यहाँ पर लगाया, बोथ साइड। हाँ बोथ साइड, लूज लूज लूज, और ये दर्द होता है इसमें, तो इसमें लगता है। ठीक है। ये करने के बाद यहाँ पर आपको ये दबाना है, ये दबाना है, और हल्का सा मूवमेंट, हल्का सा ये पकड़ना है, ये हिलाना नहीं है ऐसे, ये ध्यान रखिए। ये बहुत हल्का सा मूवमेंट, ये मूवमेंट करने के बाद नीचे प्रेशर देना है, गहरी सांस, और नीचे को दबा देना है, ठीक क्लियर। फिर से यहाँ लगाना है, और ये साइनस पर प्रेशर देना है, ध्यान रखिए। 1 2 3 4 5 टाइम। अब आप सांस लीजिए। है नहीं, ठीक है, हो गया साइनस का हो गया। इसका और भी होता है सिस्टम, यहाँ से हम इसको ओपन कर सकते हैं, ऐसे करके ये ऐसे, ये दोबारा नहीं होता है। हल्का से ये होता है यहाँ से। अब ऐसे ही ऐसे ये सिद्धांत यहाँ पर लेकर हल्का सा और कर देना है, बस हो गया, ओपन हो गया। डेली 2-3 दिन 4 दिन करिए, साइनस एकदम क्लियर, और ये सारे